तो दोस्तों आज हम जानेंगे टॉप 3 ऐसे फ्रूट में जो बरसात के मौसम में खाना चाहिए। तो नंबर 3 पे आता है दोस्तों पोमरग्रेनेट। पोमरग्रेनेट में रहता है पोटेशियम, मैग्नीशियम, विटामिन सी एंड जिंक। ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा रहता है। नेक्स्ट है सेकंड नंबर पे जामुन। जामुन में सबसे ज़्यादा रहता है विटामिन ए, विटामिन सी, कैल्शियम, आयरन, फाइबर, ग्लूकोज, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स। एंड इसके बाद दोस्तों नंबर 1 पे है साइट्रस फ्रूट्स। साइट्रस फ्रूट्स में है ऑरेंजेस, ग्रेप्स, लेमन्स। इसमें सबसे ज़्यादा रहता है विटामिन B6, विटामिन सी, फास्फोरस, कैल्शियम, कॉपर, मैग्नीशियम, फाइबर, लो इन कैलोरीज। थैंक यू दोस्तों। सब्सक्राइब फॉर मोर।